قومی پرچموں سے 4819 لوکوموٹیو سجا ہوا ہے یہ سی ایف آئی کی نیولی ریفربش کوچ ہے اور بہت ہی اچھا انٹیریئر ہے اس کا تو ابھی کیا فرق محسوس کر رہے ہیں ابھی ہمیں کوئی اس کے مزاج پہلے سے اچھا لگ رہا ہے اور ہمیں یہ امید ہے کہ آئندہ کے لیے بھی اور اچھا رہے گا کیسا جا رہے ہیں آپ لوگوں کا سفر الحمدللہ بہت اچھا اور بہت زیادہ مزہ آ رہا ہے سیون شریف کے ہوٹل میں ہم پہنچ چکے ہیں جہاں ایس جمیل اینڈ کمپنی نے ایک پرتکلف لنچ کا اہتمام کیا ہے جو بھی تمام گیسٹ آئے ہیں کراچی سے حضرت عثمان مروندی رحمت اللہ علیہ حضرت لال شہباز قلندر کے روزے پہ ہم پہنچ گئے ہیں اور یہاں پر اب حاضری دیں گے السلام علیکم اس وقت میں موجود ہوں ملیر کالونی ریلوے اسٹیشن اور یہ جو پیچھے ملیر کالونی کا بورڈ آپ کو نظر آ رہا ہے یہ ابھی نیا نیا پینٹ ہوا ہے کچھ دن پہلے میں نے یہاں سے سفر کیا تھا تب اس پہ وائٹ واش ہوا ہوا تھا آج اس ریلوے اسٹیشن پر موجود ہونے کا مقصد ہے یہاں سے ہم کوٹری پر شاہ لطیف ایکسپریس ٹرین پر جائیں گے اور کوٹری سے آج موہنجو داڑو ایکسپریس جو کہ کوٹری سے روڑی براستہ ML2 اور ML3 چلتی ہے اس کی کمرشل مینجمنٹ پرائیویٹ کمپنی ایس جمیل اینڈ کمپنی کے انڈر ہو رہی ہے تو اس کی کوریج کے لیے ہم جائیں گے کراچی سے بہت زیادہ ریل ولاگرز اور ریل فینز آج اس ایونٹ کے لیے جا رہے ہیں اور کافی سارے جو ریل فینز اور ریل ولاگرز ہیں وہ اس وقت ملیر ہالٹ ریلوے اسٹیشن پر ہی موجود ہیں تو ایک ہلکا سا ان سے ہیلو ہائے کرتے ہیں اور پھر جب ہماری ٹرین آتی ہے تو اس میں سوار ہوتے ہیں ملیر ہالٹ ریلوے اسٹیشن پر جو میرے دوست آج اس ایونٹ کی کوریج کے لیے موجود ہیں ایک چھوٹا سا ان سے تعارف کراتا ہوں تو سب سے پہلے مشہور زمانہ ریل فین اور ریل ولاگر فہیم عباس ملک بھائی تو جو کہ اپنے انجرڈ ہاتھ کے باوجود بھی اس ایونٹ کی کوریج کے لیے آئے ہیں اسلام آباد سے سر آپ کی کیسی طبیعت ہے اب یار الحمدللہ طبیعت بہترین ہے ہاتھ بھی میرا پہلے سے بہت بہتر ہے اور ویو کر رہا ہوں میں اس سے کام نہیں ابھی کر رہا کام اس ہاتھ سے کریں گے اور ایک چیز اور بتا دوں کہ ریل فیننگ اور ریل کی جو کوریج ہے وہ نہیں رکے گی کوئی بھی حالات ہوں کیمرے آتے جاتے رہیں گے ہاتھ یہ نہیں کام کرے گا تو اس سے کام کر لیں گے تو اس کے علاوہ میں شکریہ ادا کروں گا اپنے دوست حارث حوان کا اس سے بورو کر کے لے کے آئے ہوں گوپرو تو تھینک یو حارث یار اور اگر آپ لوگوں نے اس کا چینل نہیں دیکھا جو بائکر ہیں وہ لازمی ہارس پاور پی کے چینل ہے وہ ضرور دیکھیں تو انشاءاللہ مل کے کوریج کرتے ہیں آج ہوپ فلی اچھا رہے گا آج کا ایونٹ چلیں سر آپ کے جذبے کو سلام ہے باقی اپنے دوستوں سے ملواتا ہوں بہت شکریہ تھینک یو ویری مچ السلام علیکم سر السلام علیکم کیسے ہیں سلمان بھائی اللہ کا شکر ہے ٹھیک ٹھاک ہے آپ سنائیے رن پٹھانی کے بعد آج یہ نیا ایڈونچر چلے یہ بھی بھپو ہے راشد بھائی اسپیشلی فیصلہ آباد سے آئے ہیں کیا حال ہے سر اور بلال صاحب ان کا ماسک تیار ہے تو ریڈی ہیں سر آج کے ایونٹ کے لیے چلیں ٹرین کا انتظار کرتے ہیں تھوڑا سا انٹروڈکشن میں آپ کو اس ٹرین کے بارے میں کراتا چلوں موہنجو داڑو پیسنجر یا موہنجو داڑو ایکسپریس جو ہے یہ ہمارا ایک تاریخی ورثہ ہے موہنجو داڑو لاڑکانہ کے قریب واقع ہے سندھ میں اور بہت ہی ہزاروں سال پرانا یہ ایک کھنڈرات ہیں اور اس کے نام پر ہی اس ٹرین کا نام رکھا گیا ہے اور یہ ٹرین 213 اپ اور 214 ڈاؤن ہے 213 اپ ٹرین جو ہے وہ کوٹری سے روڑی جنکشن تک چلتی ہے براستہ ML2 اور ML3 تو اس میں جو بڑے شہر آتے ہیں وہ سیون شریف ہے دادو ہے لاڑکانہ اور پھر آگے حبیب کوٹ جنکشن سے یہ ML3 پر ہو کر روڑی جنکشن پہ اپنے سفر کا اختتام کرتی ہے آج جو اس کا انوگریشن رن ہے پرائیویٹ کمپنی ایس جمیل اینڈ کمپنی کے انڈر اس میں ہم نے کوٹری جنکشن سے لے کر سیون شریف تک کا سفر طے کرنا ہے اور میرے خیال میں جو آج کے سفر کی ہائی لائٹ ہوگی وہ لکی شاہ صدر سے لے کر سیون شریف تک کا راستہ ہے جو کہ پہاڑ کے اوپر ہوتا ہے اور ہمارے رائٹ سائڈ پر دریائے سندھ بہتا ہوا نظر آتا ہے اور نیچے کی طرف N55 انڈس ہائی وے تو بہت ہی اچھا انشاءاللہ یہ سفر ہوگا
और बहुत ज़्यादा जो रेल फैंस और रेल व्लॉगर्स हैं दूर दराज से, कोयटा से और रावलपिंडी से, लाहौर से, फैसलाबाद से आए हैं, तो इंशाल्लाह बहुत ही ज़बरदस्त जर्नी रहेगा। ट्रेन का इंतज़ार करते हैं क्योंकि हमारी ये कनेक्टिंग ट्रेन है। शाह लतीफ़ एक्सप्रेस पे हम कोटरी जंक्शन तक जाएंगे, वहाँ पर मोहनजोदड़ो पैसेंजर या मोहनजोदड़ो एक्सप्रेस तैयार होगी और फिर उसमें उसका इनॉग्रल रन हम करेंगे, तो स्टे ट्यून्ड। फाइनली बड़े ज़बरदस्त फिसल्स के साथ 151 अब शाह लतीफ़ एक्सप्रेस पहुँच रही है और इसकी लीड पर है आज 8204 लोकोमोटिव। रेल फैंस और रेल ब्लॉगर्स का जम्मे गफीर है जमा, जो ट्रेन से बाहर झांक भी रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम, अल्लाह चले भाई। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम, कैसे हैं अरसलान भाई? अल्हम्दुलिल्लाह, आप कैसे हैं? अस्सलाम वालेकुम। अल्लाह का शुक्र, ठीक ठाक, आप बताएं। और हीरो ट्रेन वाली सरकार कैसी है? अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। जबरदस्त फोटोग्राफर महरोज भाई, बिग फैन सर, कैसे हैं आप? ठीक ठाक सर। और कोयटा से आए हुए यूसुफ साहब, अस्सलाम वालेकुम। सलमान भाई द ग्रेट, अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप? ठीक ठाक हैं, रेडी हैं? 7:30 बजे पहुंचा हूं। कैसे हैं अल्टन भाई? अस्सलाम वालेकुम। जान भाई, जान भाई, बाबर भाई कैसे हैं? जान भाई, लाल भाई क्या हाल है? अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम, कैसे आप लोग? जौन भाई, अस्सलाम वालेकुम सर, कैसे हैं? और फाइनली स्पंकी एक्सप्रेस के पास पहुंच गए हैं। कैसे भाई? ओ, मैं आपका फैन। नहीं सर, हम बहुत अच्छी वीडियो बनाते हैं आप। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं? तो ये देखा आपने कैसे मेला लगा हुआ था इधर। इस सफ़र को कोटरी जंक्शन तक करते हैं और फिर जो असल हमारा इनॉग्रेशन है वो कोटरी जंक्शन पे होगा, तो वहाँ भी मिलते हैं। वन फिफ्टी वन अब शाह लतीफ़ एक्सप्रेस पर बहुत ही ज़बरदस्त सफ़र जा रहा है, 8204 की क़यादत में बहुत ही इंजॉय कर रहे हैं सब रेल फैंस भी और रेल व्लॉगर्स इंजॉय कर रहे हैं। भागो, चलें इस ट्रेन में सवार होते हैं ताकि कोटरी टाइम से पहुंच सके। चलो जी, बहुत मज़ा आने वाला है। टिकट फिर आप भागती हुई ट्रेन में चढ़ेंगे हैं इंशाल्लाह। यहाँ पानी नहीं, वरना पानी लेना था मैंने। कोटरी के रास्ते में है और नाश्ता पहुँच गया है। थैंक यू एस जमील एंड कंपनी फॉर सर्विंग रेल फैंस विद दिस गुड ब्रेकफास्ट। सर बिस्मिल्लाह करते हैं, खुश करते हैं जी। गरबा गरब चाय, हम रेल फैंस हंसते खेलते अब कोटरी जंक्शन पहुंच रहे हैं और वहां पर 213 अब मोहनजोदड़ो एक्सप्रेस तैयार है। आज उसकी लीड पर है GMU 154819 जो कि वाइट लाइब्रेरी वाला KCR का पुराना लोकोमोटिव है, तो इंशाल्लाह ताला अच्छा सफ़र होगा। टाइम बहुत कम है, हमें उतरते साथ ही 4 नंबर प्लेटफॉर्म पर भागना होगा कोटरी जंक्शन के,
और जैसे ही हम पहुंचेंगे 213 रवाना हो जाएगी। और यूं हंसते खेलते सब रेल फैंस और रेल व्लॉगर्स कोटरी जंक्शन रेलवे स्टेशन पहुंच चुके हैं। हो रही हमारी मोहेंजोदाड़ो एक्सप्रेस। सामने आपको मोहेंजोदाड़ो पैसेंजर ट्रेन सजी सजाई नज़र आ रही होगी और यहाँ रुकते साथ ही हम भागेंगे प्लेटफॉर्म नंबर 4 की तरफ जो फौरी तौर पर आगे के लिए रवाना हो जाएगी। ढोल ढमकों की आवाज़ आ रही है। वाह देखते हैं क्या मेला इधर लगाया हुआ इन्होंने। चलो भाई ढोल ढमक के हो रहे हैं खूब। अपनी अपनी फाइनली सजे सजाए 4819 GMU 15 लोकोमोटिव के पास पहुंच गए और 213 मोहेंजोदाड़ो पैसेंजर रवानगी के लिए तैयार है और ढोल की थाप पर इसको रवाना किया जा रहा है। आपको दिखाता हूँ। जब तक ट्रेन का रिसेप्शन होता है आपको इसकी कोचेस का बाहर से व्यू दिखा देता हूँ। सफ़र वही अंदाज नया और एस जमील का लोगो है क्योंकि अभी एस जमील के अंडर चलेगी। साथ में रोड़ी की एक तस्वीर है और ये सती जो आस्थानों है जिससे मैंने आपको एक दफ़ा यू ब्रिज और लैंस डाउन ब्रिज का व्यू दिखाया था और ये वही सखर का नज़ारा हबीबकोट जंक्शन रुक रेलवे स्टेशन तारीखी मदेजी रोड एच जमील एंड कंपनी का नाम है। इसके अलावा ये HBU लोकोमोटिव जो कि इस सेक्शन में नहीं चलता शाहनवाज भुट्टो लाड़काना बकरानी रोड मोहेंजोदाड़ो राधन तो अच्छी डेकोरेट की हुई है कोचेस बाहर से और अंदर से भी इसका आपको व्यू दिखाता हूँ। थोड़ा आपको कोचेस का इंटीरियर भी दिखाता हूँ। ये CFI की न्यूली रिफर्बिश कोच है और बहुत ही अच्छा इंटीरियर है इसका। नई नई कोचेस न्यूली पेंटेड पंखे चल रहे हैं और साथ में देखते हैं वाह जी वाह ये USB चार्जिंग की सहूलत भी दी गई है। नई नई कोचेस ये अभी मुगलपुरा कैरेज फैक्ट्री से आई थिंक निकली हैं और इसको मोहेंजोदाड़ो पैसेंजर की प्राइवेटाइजेशन के बाद इसको दी गई हैं। GMU 15 4819 के कैब में मैं अभी जा रहा हूँ। ड्राइवर साहब से मिलेंगे थोड़ी सी बात करेंगे उनसे। 4819 की कैब में मैं मौजूद हूँ और जो आज के लोको पायलट साहब हैं उनसे आपको मिलवाते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम। कैसे हैं सर आप? बिल्कुल ठीक। सर कैसा फील कर रहे हैं आज इस नई नवेली सजी हुई ट्रेन को आप लीड कर रहे हैं? बहुत अच्छा खुशी हो रही है। आज गाड़ी को सजाया हुआ है और प्राइवेट हो गई है गाड़ी। अब जो उम्मीद है कि लोग जो है इसमें टिकटें लेके सफ़र करेंगे। चले आप प्राइवेटाइजेशन को कैसा समझते हैं रेल के हवाले से? अब ये बड़े जो बैठे हैं हमारे अफसर वो बेहतर समझते होंगे तो बेहतर ही होगी अच्छी होगी। चले सर बहुत बहुत शुक्रिया। ये GMU लोकोमोटिव है GMU 15 और आज के हमारे असिस्टेंट लोको पायलट साहब मोहम्मद यूनिस मलिक साहब। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। कैसे हैं सर? आप ठीक है? जी बिल्कुल ठीक ठाक। चलें सर अच्छा सफ़र आपके साथ इंशाल्लाह गुजरेगा। आमीन।
चलें अब ट्रेन रवानगी के लिए तैयार है, तो बैठते हैं सब रेल फैंस के साथ, आ जाएं। बिलाखिर डिपार्चर विसल हो चुका है और ट्रेन भी रवाना हो चुकी है। आज थोड़ा सा तकरीबन आधा घंटा डिले इसका डिपार्चर हुआ है, जो कि बाकायदा हेडक्वार्टर से अप्रूवल लेके हुआ है, क्योंकि इसकी एक कनेक्टिंग जर्नी बनानी थी शालतीफ एक्सप्रेस से। तो सामने कुछ रेल फैंस हैं हैदराबाद के, जो ट्रैवल नहीं कर रहे लेकिन इसका इनॉग्रेशन देखने आए थे। अल्लाह हाफिज़। कोटरी जंक्शन से रवाना हो रहे हैं। पहला स्टॉप इसका होगा सिंध यूनिवर्सिटी रेलवे स्टेशन, जो कि जामशोरो सिटी का रेलवे स्टेशन है। तो चलें आगे मिलते हैं। इस वक्त हमारे साथ हैदर भाई मौजूद हैं, जो कि पिछले इनॉग्रेशन शाह लतीफ के बाद से बहुत अच्छे दोस्त भी बन गए हैं। तो अस्सलाम वालेकुम सर, इट्स नाइस टू मीट यू टुडे। तो सबसे पहले तो आपको मुबारकबाद दूंगा, इस ट्रेन की आपके पास कमर्शियल मैनेजमेंट आ गई है। तो एक दफ़ा फिर चाहूँगा कि आप व्यूवर्स को ये बताएं कि कमर्शियल मैनेजमेंट क्या है और पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप किस तरह से मुल्क के लिए भी अच्छी है और पैसेंजर्स के लिए भी। बहुत शुक्रिया सुफियान भाई आपका, स्पेशली कि आप आए, इतना टाइम निकाला और दोस्त बाकी आए आप लोग। इसमें यह है कि देखें, पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप में पाकिस्तान रेलवे का एसेट रहता है, ये पाकिस्तान रेलवे का ही एसेट है। हमें उन्होंने सिर्फ कमर्शियल मैनेजमेंट दिया है ताकि हम कमर्शियली पाकिस्तान रेलवे को कमा के दे सकें और जो मैनेजमेंट है उसको बेहतर कर सकें। तो इस वजह से जो है हम इसके अंदर टिकटिंग करते हैं, और टिकटिंग की मेजर ये है कि हम 30 डेज़ के इसमें टिकटिंग का टाइम पीरियड देते हैं कि 30 डेज़ पहले भी आप इसकी टिकटिंग करवा सकते हैं। दूसरी चीज़ ये है कि ये नया रैक, हम रिफर्बिश रैक जो है वो पाकिस्तान रेलवे की मदद से हमने जो है वो हासिल किया है, और हम इंशाल्लाह ताला आप देख के आए हैं शाह लतीफ़, हमने जो वादे किए थे वो वफा किए हैं और हम सारी सहूलियात दे रहे हैं। उसकी ऑनलाइन एप्लीकेशन पे बुकिंग शुरू हो गई है और भी सारी चीज़ें हैं, तो इंशाल्लाह ताला उसी तरह जो है हम इसको भी अच्छे तरीके से चलाएंगे और लोगों को सहूलियात देंगे। सर आपसे एक शॉर्ट ये पूछूंगा कि कुछ ऐसे पॉइंट्स बताएं जो पिछले टेन्योर, मतलब कह लें कि गवर्नमेंट के अंडर और आपके अंडर क्या क्या चेंजेस आपके अंदर आए। सर सबसे पहली तो चीज़ ये है कि ये 2 से 3 कोचेज़ के ऊपर चल रही थी, और ये कंफर्म नहीं होता था कि आज 2 कोचेज़ आएंगी या 4 आएंगी, टिकटिंग उसी लिहाज से होती थी। तो लोग जो है वो परेशान थे क्योंकि फैमिलीज इस रूट पे, बच्चे छोटे ट्रैवल कर रहे हैं, तो हमने इसका 7 कोचेज का रैंक लिया है, और इंशाल्लाह ताला हस्बे ज़रूरत हम इसको इंक्रीज़ भी कर सकते हैं। तो इसमें यह है कि हम आवाम को सहूलत देंगे रेजर्वेशन की, जैसे मैंने अभी बताया है, और टाइमिंग की। ये जो है ट्रेन 3-3, 4-4 घंटे लेट थी, अब हमने वो टेक्निकल फ्लॉज पाकिस्तान रेलवे के साथ मिलके जो है वो रिजॉल्व किए हैं, तो इंशाल्लाह ताला ये बर वक्त जो है वो ट्रेन चलेगी, और लोगों को जो है सबसे मेन 2 ही सहूलियत चाहिए थी, अच्छी कोचेज़ हों और टाइमिंग सही। अच्छा सर मुझे ये बताएं कि अभी इसमें जो फेयर है वो कितना है फुल जर्नी का, और दूसरा ये कि क्या ट्रेन में ही टिकट लिया जा सकता है। बिल्कुल, पहले भी पाकिस्तान रेलवे का भी 470 रुपये किराया चल रहा था, हमने भी 470 रुपये ही किराया रखा है कोटरी से रोड़ी का। लेकिन जो है जो गाड़ी में है, गाड़ी में बिल्कुल टिकट ले सकते हैं, लेकिन वो जुर्माने के साथ होगा और उसके ऊपर 10% जुर्माना आयद होगा, और वो day 1 से एप्लीकेबल है, और हमारे सारे स्टेशन पे हमारे बुकिंग ऑफिसर्स बैठे हुए हैं। इसलिए आप सबसे रिक्वेस्ट है कि आप उधर से टिकट लें और ट्रेन के ऊपर विदाउट टिकट मत चढ़ें। चलें सर बहुत बहुत शुक्रिया, और 7 तक इंशाल्लाह आपके साथ सफ़र करते हैं, और फिर वहाँ पे हज़रत लाल शहबाज़ कलंदर के मज़ार पे भी इंशाल्लाह हाज़िरी देंगे। इंशाल्लाह बहुत शुक्रिया। अम्मा जी टिकट दिखा देना। टिकट चेकिंग का अमल चल रहा है और सिंध यूनिवर्सिटी रेलवे स्टेशन हम पहुंच गए हैं, जो कि जामशोरो का रेलवे स्टेशन है। जी बाबा, टिकट
और बड़ा अच्छा लग रहा है देख के तमाम लोग टिकट लेके सफ़र कर रहे हैं। ट्रेन का सफ़र मुसाफिरों के बिना अधूरा ही होता है, तो कुछ और फैमिलीज भी सफ़र कर रही हैं, उनसे भी बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम आप सबको। आप लोग कहाँ से कहाँ तक ट्रैवल कर रहे हैं? हम लोग अभी हैदराबाद से हम लोग ने ज्वाइन किया है और हम जो है वो सेवन शरीफ जा रहे हैं। अच्छा, तो सेवन पे आप दरगाह पे हाजिरी देने जा रहे हैं? दरगाह पे हाजिरी देने। सही, तो मुझे ये बताएं कि आपको स्पेशली ट्रेन पर किस लिए आए, क्योंकि हैदराबाद से तो बड़ा आसान बस का भी सफ़र है। हैदराबाद से बस का तो सफ़र है, बाय रोड कार भी जाती है, लेकिन हमने कहा कि इस बार हम ट्रेन का मज़ा लेके देखें। आज हमें पता था कि ये ट्रेन जो है वो आज ही मीन्स कि चल रही है, प्राइवेट है, तो हमने कहा कि चलो इसका तो कैसा जा रहे हैं आप लोगों का सफ़र? अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छा, बहुत ज़्यादा मज़ा आ रहा है। जी आपका भी सफ़र ठीक जा रहा है? जी बहुत अच्छा जा रहा है, लेकिन अब ये लोड शेडिंग हो गई क्योंकि पाकिस्तान है, ये नया पाकिस्तान। कोई टेक्निकल फॉल्ट होगा, वरना इसमें ब्रेक पावर वैन अटैच्ड है और लाइट रहती है, होपफुली दोबारा चल जाएगा। जी आप लोगों का भी ठीक जा रहा है सफ़र? बच्चों घूमने जा रहे हो आप लोग हैं? चलें। और सर वापस भी इसी ट्रेन में जाएंगे? वापस नहीं, वापस हम बाय रोड आएंगे। अच्छा, वापस बाय रोड आएंगे। चलें सर, ट्रेन चलती नहीं है ना? वापसी की ट्रेन जी, वापस की भी एक ट्रेन है, लेकिन हो सकता है वो मतलब उसी वक्त गुजर जाए जब हम सेवन पहुंचेंगे, क्योंकि ये डुअल ट्रेन है, कोटरी से भी चलती है, रोड़ी से भी चलती है। चलें, थैंक यू सो मच। इस ट्रेन में और भी फैमिलीज सफ़र कर रही हैं, तो आए उनसे मिलते हैं। क्यूट क्यूट बच्चे भी हैं। बच्चों किधर जा रहे हो आप लोग? सैर करने? और अस्सलाम वालेकुम आप सबको। कैसा सफ़र जा रहा है आप लोगों का? सही, तो सर ये बताएं कि आप इस ट्रेन में पहले भी सफ़र करते थे जब ये प्राइवेट नहीं थी? जी जी हमने किया। तो अभी क्या फ़र्क महसूस कर रहे हैं? अभी हमें कोई इसके मिजाज पहले से अच्छा लग रहा है और हमें ये उम्मीद है कि आइंदा के लिए भी और अच्छा रहेगा और टाइम से पहुँचाएगी। पहले भी टाइमिंग थी इसकी, लेकिन कभी कभी लेट हो जाती थी तो। अच्छा, आपको ये भी मालूम है कि अब आप इसमें सीटें बुक भी कर सकते हैं? जी जी हाँ, सीटें बुक भी कर सकते थे, पहले भी करते थे, अभी भी इंशाल्लाह मज़ीद हमको बहुत अच्छा लग रहा है और गाड़ी की खूबसूरती पहले से ज़्यादा है। अच्छा, आप लोग ये बताएं कि ट्रेन का सफ़र गाड़ी के सफ़र से या बस के सफ़र से बेहतर होता है? बेहतर, बेहतर, बहुत अच्छा है। तो क्या इसमें ऐसी चीज़ है ट्रेन के सफ़र को जो गाड़ी बस के सफ़र से बेहतर बनाती है? जैसे घर में बैठे होते हैं। सही, आराम से बंदा चल फिर सकता है। जी अम्मा आपका सफ़र ठीक जा रहा है? चलें, ये देखा आपने, एक हैप्पी फैमिली सफ़र कर रहे हैं। और पैसेंजर्स के रिव्यू लेने के बाद अभी मैं बैठा हूँ, आके थोड़ा सा रेस्ट कर रहा हूँ। और खादिम हुसैन भाई जो मेरे साथ खोखरा पार के सफ़र में थे, अभी उनसे मुलाकात हुई है। वालेकुम सलाम सर, बहुत खुशी हुई आपको देख के। जी बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। अंजंद और सन रेलवे स्टेशन के दरमियान सामने इंडस हाईवे भी आप देख सकते हैं और खेतों को भी देख सकते हैं। गंदम इधर पक के तैयार है और सुनहरी रंग उसका बहुत ही खूबसूरत लग रहा है, ऐसा लग रहा है ज़मीन ने सुनहरी रंग की चादर ओढ़ी हुई है। आमड़ी रेलवे स्टेशन पहुंच गए और यहाँ पर इसका स्टॉप भी है, काफ़ी लोग मौजूद भी हैं सवार होने के लिए।
और कुछ स्लीपर्स भी रखे हुए हैं और होपफुली इस ट्रैक की कंडीशन थोड़ी बेहतर होगी जब ये इंस्टॉल कर दिए जाएंगे। सामने आपको पहाड़ी सिलसिला नज़र आ रहा होगा, ये कीर्तर माउंटेन रेंज है और साथ जो रोड चल रहा है वो N55 इंडस हाईवे है। राइट साइड पर हमारे दरियाए सिंध बहता है। अभी कुछ ही देर में ये ट्रेन लकी शाह सदर रेलवे स्टेशन पहुंचेगी और उसके बाद इन पहाड़ों के ऊपर बलकाती भी चढ़ जाएगी। वहाँ से दाएं जाने दरियाए सिंध का भी नज़ारा आएगा, तो इंशाल्लाह वो भी आपको दिखाएंगे। लकी शाह सदर रेलवे स्टेशन की लूप लाइन पर आ गए हैं और लकी शाह सदर रेलवे स्टेशन इसलिए भी नहीं, अभी लकी शाह सदर है सही सही लकी शाह सदर आए। लकी शाह सदर रेलवे स्टेशन की जो ख़ास बात है वो यहाँ गोल्डन डोम्स का मज़ार है जो लकी शाह सदर का ही है और उन्हीं के नाम पर ये रेलवे स्टेशन है। अब यहाँ से ट्रेन बल खाती भी पहाड़ों के ऊपर चढ़ जाएगी और फिर दूसरी जानिब सेवन पे उतरेगी, तो ये नज़ारा बहुत ही अच्छा होता है। कोशिश करते हैं कि यहाँ से लेके सेवन तक आपको कैब में से व्यूज़ करवाएं। लकी शाह सदर से अब हम रवाना हो गए और सामने आपको ये लकी शाह सदर का मज़ार भी नज़र आ रहा होगा जो दूर से ही इंडस हाईवे और ट्रेन दोनों से ही अपने गोल्डन डोम्स की वजह से इजीली विजिबल होता है। यहाँ पर मीठे पानी के चश्मे भी मौजूद हैं, कभी इधर आना हो आप लोगों का तो वो विज़िट कर सकते हैं। इस वक्त इंडस हाईवे के बिल्कुल पैरेलल चल रहे हैं, कुछ ही देर में ट्रेन बल्क आती हुई पहाड़ों के ऊपर चली जाएगी और राइट साइड पर दरियाए सिंध का बहुत ही खूबसूरत नज़ारा भी देखने को मिलेगा। सब हिलाली परचम के लहराते हुए लोको कैब राइड बहुत ही ज़बरदस्त। ऊपर चढ़ाई शुरू कर दी है, इंडस हाईवे नीचे रह गई है और हम आहिस्ता आहिस्ता ऊपर की तरफ जबल में जाते हुए। सुभान अल्लाह क्या नज़ारे हैं, अल्लाह ताला की कुदरत और इंसानों की इंजीनियरिंग बहुत ही कमाल। थैंक यू।
जाती हुई गाड़ियाँ बिल्कुल खिलौनों की मानंद मालूम होती हैं। फहीम भाई भी मेरे साथ मौजूद हैं। सर कैसा है कुदरत के नज़ारे लग रहे हैं? यार बहुत ज़बरदस्त है। चमन भी हम गए हैं, इसका इस एरिया का नज़ारा बहुत ही डिफरेंट है और खूबसूरत है। हाईवे को इधर डबल करने का काम जारी है। रोड पे सफर करने के दौरान जो भी पहाड़ों के ऊपर से गुजरती हुई ट्रेन को देखता है, एक दफा महुए हैरत जरूर रह जाता है। और बहुत सारे लोग रुक कर इसकी वीडियोस भी बनाते हैं, जैसा अभी हमने देखा। उतराई शुरू हो चुकी है। से उतराई करके अब हम वापस लेवल पे आ गए हैं ज़मीन के, और उम्मीद है आपने इस पहाड़ी राइड को एंजॉय किया होगा। जल्दी सेवन रेलवे स्टेशन पहुंचेंगे। ब्रेक सप्लाई हो चुकी है और सेवन रेलवे स्टेशन हम पहुंचने वाले हैं। लोकोमोटिव ड्राइव करना है इंडीड एक बहुत ही महारत का और ज़िम्मेदारी का काम है, जिसे हमारे क्रू बहुत ही बखूबी अंजाम देते हैं। सेवन शरीफ रेलवे स्टेशन की लूप लाइन पर हमें ले लिया गया है। कुछ ही देर में हम इधर पहुंचेंगे और हमारा आज का जो सफ़र है वो यहाँ पर इख्तिताम पज़ीर होगा। यहाँ से पहुंचने के बाद अब हम हज़रत लाल शहबाज कलंदर, जिनका असल नाम हज़रत उस्मान मरवंदी रहमतुल्लाह अलैह है, उनके मज़ार पर जाएंगे, हाज़िरी देंगे। और उसके बाद जो एस जमील एंड कंपनी ने इसका इनॉग्रेशन रखा हुआ होगा प्रोग्राम, उसको फॉलो करेंगे। उम्मीद है आपने जो पहाड़ों का जबल का सफ़र है वो पसंद किया होगा। बच्चे भी खुश हो रहे हैं सजी हुई ट्रेन को देखकर, हाथ हिला रहे हैं ट्रेन को।
रश चेक करें इधर, सेवन शरीफ पे सवारी का रश। बहुत ही भरपूर रिसेप्शन इधर तैयार है और मुझे लगता है बहुत मज़ा आने वाला है, तो चलें उतरते हैं हम। थैंक यू GMU 15419 सर, चौगा साहब सर, थैंक यू सो मच, थैंक यू। चलें जी रिसेप्शन एंजॉय करते हैं। बरसात में ट्रेन का इधर इस्तकबाल किया गया है। चौदह डाउन मोहनजोदाड़ो पैसेंजर का इसे क्रॉस पड़ गया है इधर ही सेवन शरीफ रेलवे स्टेशन पर, और वो भी सजी सजाई आई है। GMU 15419 213 आप मोहनजोदाड़ो एक्सप्रेस के साथ अपने आगे के सफ़र पे दादू लाड़काना हबीबकोट सखर और रोड़ी के लिए रवाना हो रही है। हमारा सफ़र इस पे सेवन शरीफ तक था, जहाँ पे एस जमील एंड कंपनी की तरफ से इस इनॉग्रेशन का रिसेप्शन अरेंज किया गया है। तो इस ट्रेन के रवाना होने के बाद देखेंगे कि उनका आगे का क्या प्लान है। साईं साईं देख के साईं ऑफिस आपके यूट्यूब चैनल का नाम क्या है जी? पाक रेलोग्राफी। अल्लाह हाफिज। अच्छा सर, खैर से जाएं। अल्लाह हाफिज। Yeah.
सेवन रेलवे स्टेशन से अब इन गाड़ियों पे बैठकर हम दरगाह हज़रत लाल शहबाज़ कलंदर पे जाएंगे, वहाँ हाज़िरी देंगे और फिर देखते हैं आगे का क्या प्रोग्राम है। सेवन शरीफ के होटल में हम पहुँच चुके हैं, जहाँ एस जमील एंड कंपनी ने एक पुरतकल्लुफ़ लंच का एहतमाम किया है। जो भी तमाम गेस्ट आए हैं कराची से, लंच शुरू हो चुका है और मसाला पा रहे गर्मा गर्म तंदूरी रोटी, चिकन कढ़ाई, सैलेड और मुख्तलिफ लवाजमात। तो चलें अब लंच इंजॉय करते हैं, उसके बाद इंशाल्लाह ताला दरगाह सेवन शरीफ पे हाजिरी देंगे। हज़रत उस्मान मरवंदी रहमतुल्लाह अलैह, हज़रत लाल शहबाज कलंदर के रोज़े पे हम पहुंच गए हैं और यहाँ पर अब हाजिरी देंगे। अल्लाह ताला के बरगजीदा बंदों में इनका शुमार होता है और बहुत आवाम यहाँ पर हाजिरी देने के लिए आती है। तो यहाँ पर अब हाजिरी देंगे और उसके बाद वापस कराची की तरफ रवानगी होगी। हज़रत लाल शहबाज कलंदर के मज़ार पर हाज़िरी देने के बाद अब वापस अपने उसी रेस्टोरेंट पहुंच गए हैं जहां पे हमने लंच किया था और अब बाय रोड वापस कराची के लिए निकलेंगे, क्योंकि कोई ट्रेन नहीं है रात लेट नाइट तक, तो इसलिए बाय रोड जाएंगे। बड़ा मुश्किल सफ़र है बाय रोड, लेकिन फिर भी क्या करें, करना तो है। आज का इवेंट बहुत अच्छा रहा और हमारी दुआ है कि ये मोहेंजोदाड़ो एक्सप्रेस जो है ट्रेन अच्छा चलती रहे और लोग भी इसमें सफ़र करें, कामयाब रहे। और होपफुली ये भी उम्मीद करते हैं कि ML2 जो ट्रैक है उसको अपग्रेड किया जाएगा ताकि ये मज़ीद कम अपना वक्त कर सके। तो उम्मीद करता हूँ कि आज का ये व्लॉग आपको पसंद आया होगा। इंशाल्लाह फिर किसी नए एडवेंचर के साथ जल्द हाजिर होऊंगा। अल्लाह हाफिज़।